يا نبي سلام عليك يا رسول سلام عليك يا نبي سلام عليك يا رسول سلام عليك يا حبيبي سلام عليك يا نبي سلام عليك يا رسول سلام عليك يا نبي نحمده ونصلي ونسلم على سيدنا ومولانا محمد رسوله النبي الأمين المكين الحنين الكريم الرؤوف الرحيم أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ألم تر إلى الذين يزعمون أنهم آمنوا بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك يريدون أن يتحاكموا إلى الطاغوت وقد أمروا أن يكفروا به ويريد الشيطان أن يضلهم ضلالا بعيدا وإذا قيل لهم تعالوا إلى ما أنزل الله وإلى الرسول رأيت المنافقين يصدون عنك صدودا فكيف إذا أصابتهم مصيبة بما قدمت أيديهم ثم جاءوك يحلفون بالله إن أردنا إلا إحسانا وتوفيقا صدق الله مولانا العظيم. معزز حاضرین اور سامعین و ناظرین، اللہ رب العزت کی توفیق اور اس کے احسان سے ہم مقام رسالت اور حجیت حدیث و سنت کے موضوع پر ایک سلسلہ وار گفتگو کر رہے ہیں. آج جو آیہ کریمہ حجیت حدیث و سنت رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے باب میں اور ساتھ ہی مقام رسالت مآب صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی توضیح میں اور اس کی معرفت میں جو آیہ کریمہ تلاوت کی ہے، یہ سورہ نساء کی یہ آیات آیت نمبر 60 سے لے کر آیت نمبر 63 تک ہے. اور یہ بات ذہن نشین رہے کہ یہ مضمون جو حضور علیہ الصلوۃ والسلام کی حدیث اور سنت اور آپ کے اسوہ و حسنہ کی حجیت پر دلالت کرنے والی یہ جو آیات کریمہ ہے، یہ بھی ایک مضمون کا تسلسل ہے. اس سے پہلے متصلاً آیت نمبر 59 وہ آئی ہے، اور وہ اللہ اور اس کے رسول کی مستقل اطاعت کے حکم کے مضمون پر مشتمل تھی، اور اختلاف کی صورت میں اللہ کو اور اس کے رسول کو دونوں کو ایک پرماننٹ، انڈیپینڈنٹ، پرپیچول، انکنڈیشنل، انچیلنجیبل اتھارٹی، سپریم اتھارٹیز اللہ اور اس کے رسول دونوں کو ڈکلیئر کیا گیا تھا. اس کا تفصیلی ذکر ہم ان آیات کریمہ کے ذیل میں پہلے کر چکے ہیں، وہ 42 آیات جن کا میں نے چناؤ کیا تھا، جن میں اللہ تبارک و تعالی نے حضور علیہ الصلوۃ والسلام کی اطاعت کا اور اپنی اطاعت کے ساتھ ملا کر اکٹھا ذکر کیا اور دونوں اطاعتوں کو حقیقت میں ایک اطاعت قرار دیا. اطیع اللہ و اطیع الرسول یا اطیع اللہ و رسولہ، تو وہ 22 آیتیں ایسی تھیں جن میں اللہ اور اس کے رسول کی اطاعت کا ذکر قرآن مجید میں اکٹھا وجوباً اور ایجاباً آیا اور فرضیت بیان ہوئی، اور علاوہ ان 22 کے 20 آیات کریمہ الگ سے تھیں جن کا ہم مطالعہ مکمل کر چکے، جن میں اللہ تبارک و تعالی نے لفظاً اطاعت الہی کا ذکر نہیں کیا، صرف اطاعت رسول کا ذکر کیا ہے، اطاعت رسول کا حکم دیا ہے.
और इताअत रसूल के हुक्म में ही अल्लाह तबारक व तआला ने अपनी इताअत को शामिल करार दिया। उन 42 आयात में इसका जिक्र गुजर चुका था, या अय्युहल्लज़ीना आमनु अतीउल्लाह व अतीउर्रसूल व उलिल अम्रि मिनकुम फइन तनाज़अतुम फी शैइन फरुद्दूहु इलल्लाह वर्रसूल। ऐ ईमान वालों, अब यहां अल्लाह तबारक व तआला ने खिताब ईमान वालों से किया, जिसका मतलब यह है कि अहले ईमान होने की शर्त यह है कि इन इताअतों को फर्ज व वाजिब समझा जाए, और जो इन इताअतों को फर्ज और वाजिब नहीं समझता वो अहले ईमान से खुद ब खुद खारिज हो जाएगा। ए ईमान वालों, तुम पर फर्ज कर दी गई है, वाजिब और फर्ज है, क्या अम्र है अल्लाह का कि अल्लाह की इताअत किया करो। और अलग से मुस्तकिल तौर पर इरशाद फरमाया व अतीउर रसूल, सीगे अमर को तकरार किया, सेपरेट बयान किया, और रसूल गरामी की इताअत किया करो। व उलिल अम्र मिनकुम, और तुम में जो मेन इन अथॉरिटी हैं, जो उलिल अम्र हैं, जिनको अल्लाह तबारक व ताला ने अम्र इल्मी पर, अम्र सियासी पर, अम्र रूहानी पर, अम्र इंतज़ामी पर इस तरह फायज किया है कि उनके हुक्म को भी तुम्हारे लिए वाजिब किया है, उनकी इताअत किया करो, मगर उन उलिल अम्र के लिए अतीउ के लफ्ज का जो हुक्म है ये दोबारा नहीं लाया गया। व उलिल अम्र मिनकुम को अतीउर रसूल ही के ताबे कर दिया, यानी अगर वो उलिल अम्र, ये वो हुक्काम, वो सलातीन और उमरा, या वो खुलफा, या वो आइम्मा और उलमा, और वो मशायख और वो सूफिया या अकाबिर उम्मत, अगर उनका हुक्म अल्लाह और अल्लाह के रसूल की इताअत, अल्लाह और अल्लाह के रसूल के अहकाम की ताबईयत और मुताबिकत और मुआफ़क़त में हो तो उनकी इताअत वाजिब है, और अगर तुम्हें कोई तजाद या तआरुज नज़र आए तो अल्लाह की और उसके रसूल की इताअत फ़ाइक़ है, फिर उनकी इताअत वाजिब नहीं। तो रसूल के लिए अतीउ के लफ्ज़ को अलग से बतकरार बयान किया गया था, और फिर तसरीह कर दी गई थी फ़इन तनाज़अतुम फ़ी शैइन फ़रुद्दूहु इलल्लाहि वर्रसूल, अगर तुम्हारे दरमियान, तुम्हारे और उलिल अम्र के दरमियान, या आपस में तुम्हारे दरमियान किसी मसला पर निज़ा हो जाए, इल्मी इख्तिलाफ़ हो जाए, तो फिर उसके लिए हतमी फ़ैसला करवाना चाहो कि हक क्या है, तो फ़ाइनल और सुप्रीम अथॉरिटीज़ दो हैं, फ़रुद्दूहु इलल्लाह वर रसूल, अल्लाह की तरफ लौटा दो और रसूल की तरफ लौटा दो। और अल्लाह की तरफ लौटाने का माना कि फ़ाइनल अथॉरिटी फिर कुरान से लो, और रसूल की तरफ लौटा दो इसका माना फ़ाइनल अथॉरिटी रसूल की हदीस और सुन्नत से लो। ये आयत करीमा ऊपर बयान हो चुकी, अब इस मज़मून के तसलसल में आगे बात आ रही है, जिसका मतलब ये हुआ कि आगे जो बयान हो रहा है ये भी इताअत रसूल के ज़िमन में हुज़ूर अलैहिस्सलाम की सुन्नत और आपके जुमला आकाम व फरमुदात की हुज्जियत मुतलका और हुज्जियत वाजिबा ही के बयान के तसलसल में आया है या हुक्म। तो इरशाद फरमाया अलम तरा इलल्लज़ीना यज़ुमून अन्नहुम आमनू बिमा उन्ज़िला इलैका वमा उन्ज़िला मिन क़ब्लिक, यहाँ पर उन लोगों की नफ्सियात का भी बयान कर दिया गया है जो आज ईमान को, मुसलमान होने को एक अलग एंटिटी समझते हैं, एक अलग हकीकत समझते हैं, एक अलग रियलिटी, एक अलग एग्जिस्टेंस समझते हैं, और हुजूर अलैहिस्सलाम की सुन्नत और सीरत तैयबा की इताअत के वजूब को या कुरान के जुमला अकाम की फर्जियत और वजूब को उसको एक अलग मसला समझते हैं, उसे अपनी अक्ल के साथ और अपनी राय के साथ उसके माने रद्दो बदल करके तो कहीं 14 सदियां पीछे बंद कर देते हैं, कहीं कुछ उसमें से वाजिब समझ लेते हैं, कुछ उस ज़माने के लिए बंद कर देते हैं कि उस दौर के लिए वाजिब था, ये उन्होंने अपनी अक्ल को अल्लाह रसूल के हुक्म के ऊपर हाकिम बना लिया है, माज़ल्लाह अस्तग़फिरुल्लाह। तो ये जो डिवाइड कर दिया गया है, ईमान, मोमिन होना, मुसलमान होना, मुसलमान है कहते हैं हम, मुसलमान हैं, मुसलमान स्कॉलर हैं, हमारा भी हक है कि ताबीर करें, तो आपका हक ताबीर जब करने में आपने रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हदीस और सुन्नत और हुक्म की हुज्जियत को ही मुतलक न माना और उसे मुकय्यद कर दिया, तो फरुद्दूहु इलल्लाह व रसूल का हुक्म कहाँ गया? यही शर्त थी अहले ईमान की, यही खसूसियत थी अहले ईमान की।
अब